वो क्या है? हाँ, कितना डरावना भी है। अरे बच्चों, ये तो बस एक भेड़िया है। वो एक जानवर है, क्योंकि कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो जंगल में रहते हैं। पर वो जंगल में क्यों रहते हैं रोमा आंटी? उनको अलग माहौल और ज्यादा जगह की जरूरत होती है, इसलिए। अच्छा बच्चों, क्या देखना चाहते हो ऐसे ही कुछ और जानवर? हाँ आंटी। ये एक चिड़ियाघर है। यहाँ तुम्हें ढेर सारे जंगली जानवर दिखेंगे। वो देखो मटरू, भालू। ये देखो स्माइली, शेर। हाँ देखो तो कैसे राजा की तरह बैठा है। लगता है इसका रंग काला है और उस काले रंग के ऊपर सफेद रंग है। मुझे पता है, इसे ज़ीब्रा कहते हैं, है ना रोमा आंटी? बिल्कुल सही स्माइली। आओ बच्चों, मिलो हमारे राष्ट्रीय पशु से, बाघ। स्माइली, यहाँ देखो कितने सारे हिरन। इस चिड़ियाघर में अलग अलग जंगली जानवर देखकर तो मजा ही आ गया।